इस प्यारे से डॉगी को हर दिन बीमार होने का नाटक करना पड़ता था, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसकी छोटी सी मालकिन एक डॉक्टर बनने का सपना देखती थी। वो रोज उसे अपना मरीज बना लेती और बड़े प्यार से उसका इलाज करने लगती। उसके पापा भी उसका पूरा साथ देते और उसके लिए कार्डबोर्ड से अलग अलग तरह की मेडिकल मशीनें बनाते। डॉगी भी इस खेल में पूरी दिलचस्पी से भाग लेता, कभी मरीज बन जाता तो कभी नर्स बनकर उसकी मदद करता। यह सिर्फ एक खेल था, लेकिन इसी खेल में एक नन्हा सपना पल रहा था। आज भले ही वो छोटी सी लड़की डॉक्टर नहीं बनी हो, लेकिन उसका ये प्यारा दोस्त हर दिन उसके सपने का हिस्सा जरूर बनता रहा।